देखो ये दोनों शैतान बच्चे क्लास में क्रिकेट खेल रहे होते हैं, तभी बॉल इस लड़की के मुंह पर लग जाती है और इसका दांत टूट जाता है। लड़की रोते हुए अपने घर चली जाती है और दांत को अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाती है। फिर लड़की जैसे ही सोकर उठती है तो देखती है उसका दांत पैसों में बदल जाता है। फिर लड़की उस लड़के के पास जाती है तो लड़का पूछता है तुम्हारे दांत का क्या हुआ? तो लड़की बताती है उसका दांत बहुत सारे पैसों में बदल गया। फिर ये लड़का भी कुछ सोचने लगता है और हथौड़े की मदद से अपना दांत तोड़ लेता है और उस दांत को अपने तकिए के नीचे रखकर सो जाता है। लेकिन इसके दांत के बदले जो इसे मिलता है वो देखकर आप हंसी नहीं रोक पाओगे, लेकिन उसे देखने से पहले एक बाप अपने बच्चों के लिए दिन रात मेहनत करता है। अगर आप अपने पापा से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो और अपने पापा की लंबी उम्र के लिए कमेंट में आई लव पापा लिख दो और नीचे दिए गए लिंक से अपने पापा के लिए एक प्यारा सा तोहफा गिफ्ट करें ताकि आप लोगों का प्यार हमेशा सलामत रहे। अरे इसकी मैया का, इसे तो टूथपेस्ट मिला है।